बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ शाफ़ी बुज़ुर्गों की खांसी का होमियो इलाज। मौसम सरमा में दर्ज झैल होमियो अद्वियात अपने घर पर लाजमन रखें। मौसम सरमा की तमाम शिकायत में बफज़ल खुदा ये नुस्खा बेहद मौसर है और आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सांस की तंगी, नमूनिया वगैरह। मसूद होमियो के ये 4 मुरक्कब नंबर यानी H45, H46, H34, H47, ये तमाम नंबर मिनरल वाटर 500 ml वाली बोतल में हर एक शीशी में से 50-50 कतरे लेकर डालें और 10 ज़ोरदार झटके दें। 2 चम्मच 3 बार। खाना खाने से आधा घंटा पहले पिएं। हर इतवार को खांसी की दवाई मदर क्लिनिक से फ्री हासिल करें और फ्री मशवरा के लिए कॉल करें।